क्या हुआ जब इस बंदे ने हर एक सुपर कार का मिनी वर्जन बनाना शुरू कर दिया। देखते ही देखते हर एक सुपर कार का मिनी वर्जन बना तो दिया, और कार भी कोई ऐसी नहीं, प्रॉपर पार्किंग कंडीशन हर एक चीज। हालांकि भले ही इसमें स्पेस कम होती थी, लेकिन एक ही आदमी एक बार में बैठ सकता था, लेकिन इस कार में हर एक चीज प्रॉपर पार्किंग कंडीशन में थी, जिसे देखने के बाद लोग और भी पागल हो गए। इस कार को पहले तो ये टेस्ट ड्राइव करवाता था, उसके बाद ही पसंद आने के बाद बेचता था। ये कार देखने में जितना सुंदर थी उतना इसका काम भी था। बंदे ने ऐसा अपना कारीगरी दिखाई, जिसके बाद लोग पागल हो गए और आने लगे, अपना मनपसंद कार को इस पे ऑर्डर देते थे और बनवाते थे। प्रॉपर पार्किंग कंडीशन, एग्जॉस्ट हो या फिर हर एक कार का फंक्शन, हर एक चीज पार्किंग कंडीशन में रहती थी, जिसे देखने के बाद लोग और भी पागल हो गए।